आप सभी को हमारी तरफ से छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। छठ आ रहा है, बट ये सिर्फ एक फेस्टिवल नहीं है, यूपी बिहार झारखंड के लोगों के लिए इमोशन है। ये घर लौटने का वो बहाना है जिसके लिए हर बिहारी पूरे साल इंतजार करता है। इसलिए तो कहते हैं छठ इज नॉट अ फेस्टिवल, इट्स एन इमोशन फॉर अस। आठ ही आठ के ओ